हेलो फ्रेंड, वेलकम टू नर्सिंग टैग। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि ब्रीथिंग साउंड कितने टाइप्स के होते हैं और हम ये भी डिस्कस करेंगे कि ब्रीथिंग साउंड जो है आवाज़ जो है उसकी कैसी आती है। जैसे कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं नॉर्मल और एब नॉर्मल। नॉर्मल जो होता है ब्रीथिंग साउंड वेस्टिकुलर उसको कहते हैं। एब नॉर्मल जो होता है वो आते हैं 4 टाइप्स के, व्हीज, क्रैकल, प्लूरल, रब और स्टीडोर। अब फर्स्ट जो है हम नॉर्मल साउंड देखते हैं। नॉर्मल साउंड जो होता है वो वेस्टिकुलर ब्रीथिंग साउंड है। जो नॉर्मल साउंड है उसका जो पिच होता है वो लो होता है और इंस्पायरेशन लॉन्ग, मतलब एक्सपायरेशन जो होता है लॉन्ग होता है। अब हम देखते हैं, सुनते हैं कि वेस्टिकुलर ब्रीथिंग साउंड कैसे सुनाई देता है। अब सेकेंड जो है ब्रेंकियल ब्रीथिंग साउंड है। ये जो होता है एब नॉर्मल ब्रीथिंग साउंड है। इसका जो ब्रीथिंग साउंड जो होता है बहुत लाउड होता है और इसका पिच जो होता है बहुत हाई होता है और ये इंस्पायरेशन भी होता है। इसके अगर हम ब्रीथिंग साउंड अगर सुनेंगे ना तो इसकी जो इसकी पिच होगी बहुत ज़्यादा ही हाई होगी और लाउड आएगी। अब हम इस आवाज़ को, ब्रेंकियल ब्रीथिंग साउंड को सुनते हैं कि इसकी आवाज़ जो होता है ब्रोंकियल ब्रीथिंग साउंड की आवाज़ कैसी आती है, तो सुनिए। फर्स्टली जो है इसमें सेकेंड जो आता है विजिंग साउंड, यानी कि विज, इसको विजिंग साउंड भी कहते हैं। ये भी एक एबनॉर्मल ब्रीथिंग साउंड है। इसका जो पिच होता है लो होता है और हाई भी हो सकता है, कभी लो तो कभी हाई। इसमें दोनों पिच होते हैं, कभी हाई भी होगा कभी लो भी होगा। और इसकी आवाज़ कैसी आती है वो हम अभी सुनेंगे, लेकिन इसके बारे में कुछ हम जान लेते हैं कि विजिंग साउंड जो होता है वो किस कंडीशन में होता है। तो मोनोफोनिक एक ऐसा कुछ प्रॉब्लम है, इसमें कंडीशन में विजिंग साउंड होता है, लेकिन ये एक एबनॉर्मल साउंड है। सुना आपने कैसी आवाज़ थी। नेक्स्ट जो है क्रैकल, यानी कि इसको हम क्रिप्टेशन साउंड कहते हैं। ये भी एक एबनॉर्मल साउंड है, इसकी भी हम आवाज़ सुनेंगे, लेकिन इससे पहले इसके बारे में हम जान लेते हैं कि ये ब्रीथिंग साउंड जो है एबनॉर्मल है और जो है ये जो एयरली इंस्पायरेटरी भी हो सकता है, माइल्ड इंस्पायरेटरी हो सकता है, लेट इंस्पायरेटरी होता है और बाईफेजिक भी होता है। अब आप सुनिए इसकी आवाज़ें कि इसकी आवाज़ जो है कैसी आती है, तो फिर स्टार्ट।